वीडियो एडिटिंग में साउंड इफेक्ट का होना उतना ही ज़रूरी है जैसे किसी फिल्म में एक्टर का। मैं आपके लिए ऐसी वेबसाइट निकाल रहा हूँ जिसमें आप डिफरेंट तरह के साउंड इफेक्ट आप यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियो एडिटिंग में। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ माई इंस्टेंट वेबसाइट की, जहाँ पर आप अलग अलग कैटेगरी में ऑडियो को आप डाउनलोड कर सकते हैं। चाहे वो वीडियो मीम्स के हो, गेम्स के हो, रिएक्शन के ऊपर हो, या किसी मूवीज़ के ही क्यों ना हो, जैसे राहुल गांधी का। मज़ा आया। हाँ वही वाला। और हाँ, ये बिल्कुल फ्री सॉफ्टवेयर है, तो जाइए और अपने वीडियो एडिटिंग में इसका यूज़ करिए, इसका माई इंस्टेंट वेबसाइट का, और बनाइए अपनी वीडियो एडिटिंग को शानदार एंड अट्रैक्टिव। एक लाइक तो बनता है।